हजारों और लाखों के बिजली के बिल अदा करने वाले पाकिस्तानी अवाम को ये जानकर हैरानी होगी कि हमारे मुल्क में एक ऐसा गांव भी मौजूद है जहां के रिहाइशियों को सिर्फ दो सौ रुपये माहाना अदायगी करने पर बिला तातुल बिजली मिलती है खैबर पख्तनख्वा के ज़िला बुनेर के एक छोटे से गांव में रहने वाले लोग सिर्फ़ दो सौ रुपये माहाना अदा करते हैं और बिजली हासिल करते हैं जिला बुनेर के गांव बुरशमाल के बहुत से लोग अब भी कई बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं मकामी लोगों के मुताबिक उन्हें अभी तक वाटर एंड पावर डेवलपमेंट अथॉरिटी हवाबडा से बिजली नहीं मिलती ऐसी सूरतहाल में गांव के तीस साल रिहायशी शौकत हुसैन ने एक लाख रुपए में एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बनाया है जो कि सिर्फ़ दो सौ रुपये माहाना पर बिजली फ़राहम करता गांव के मकामी लोगों का ये भी कहना है कि मुल्क के बाकी हिस्सों के बरक्स वो बिजली की कीमतों में इज़ाफ़े से भी वाकिफ़ नहीं क्योंकि उनके गांव को ना तो लोड शेडिंग और ना ही बिजली की कीमतों में इजाफ़े का सामना है गांव के एक रिहायशी ने बताया कि हमारा गांव पसमानदा है लेकिन अब इस गांव को अंधेरे से निजात मिल गई है और यहाँ रोशनियों का बसेरा है क्योंकि है सिर्फ दो सौ रुपये बिल की अदायगी पर पूरा महीना बिजली फ़राहम की जाती है और हम इससे बहुत खुश हैं इस हवाले से शौकत हुसैन ने बताया कि गांव में तकरीबन 100 घर हैं हर घर से 200 सौ रुपये माहाना बिजली का बिल वसूल किया जाता है और इस रकम से मशीनरी की मुरम्मत की जाती उन्होंने बताया कि हमने लोगों को रिलीफ फराहम करने के लिए बिजली की फराहमी के लिए कीमत में रियायत रखी है क्योंकि गांव के लोग बहुत ज्यादा बिल अदा नहीं कर सकते लेकिन हम मुफ्त में भी बिजली नहीं दे सकते क्योंकि स्पेयर पार्ट्स की कीमत ज़्यादा है शौकत हुसैन ने कहा कि हुसैन ने मजीद कहा कि यहां के लोग इस हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट से पैदा होने वाली बिजली से बहुत फ़ायदा उठा रहे हैं और अगर हुकूमत इमदाद फ़राहम करे तो मज़ीद लोग भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं